الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قل أما بعد once again السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين قرآن کے بارے میں جو پہلے کچھ بیسک سوال میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ قرآن کا سب سے سمال سب سے چھوٹا یونٹ آیت ہے آیہ آیت کا ترجمہ انگلش میں کرتے ہیں ورس جس سے مجھے بہت شدید اختلاف ہے میں ورس اس لیے استعمال نہیں کرتا کیونکہ ورس کے انگلش میں دو معنی ہیں دو طرح استعمال ہوتا ہے یا تو ہوتا ہے بائبلیکل کانٹیکسٹ یعنی بائبل کے بارے میں بات ہو رہی ہو تو ورس استعمال کرتے ہیں اور یہ قرآن کے خلاف ایک الزام بھی تھا کہ یہ بائبل سے چوری کیا ہوا کلام ہے تو کوئی ایسا لفظ استعمال کرنا جس سے یہ ہنٹ بھی ہو کہ اس کا بائبل سے ڈائریکٹ تعلق ہے یعنی اس سے لیا گیا ہے I don't agree تو ورس میں اس لیے استعمال نہیں کرتا دوسری بات ورس میں یہ ہے کہ ورس استعمال ہوتا ہے پوئٹری کے لیے سانگس کے لیے گانوں کے لیے شعر کے لیے ورسز آف پوئٹری ورسز آف سانگس رائٹ اور قرآن میں بہت اسٹرانگ نگیشن ہے وما علمناہ شعر وما ينبغي له بہت سختی سے کہا گیا ہے نہ ہم نے اس کو شاعری سکھائی ہے نہ اس کو فٹ آتی ہے نہ اس کے لائق ہے نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائق ہے شاعری یعنی شاعری اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اس لیے میں ورس کا لفظ استعمال نہیں کرتا لیکن پھر ایک کنفیوژن آتی ہے کہ آیت کے لیے کیا لفظ استعمال کیا جائے کیا آیت کے لیے سینٹنس استعمال کیا جائے جملہ استعمال کیا جائے نہیں کیونکہ کچھ آیات ہیں جیسے فاتحہ پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین یہ تین آیات ہیں لیکن جملہ ایک ہی ہے ایک جملہ ہے لیکن تین آیات پر ڈسٹریبیوٹ ہے یا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین سورہ نساء کی بہت لمبی آیت ہے وراثت پر ایک آیت ہے اس میں بہت سارے جملے ہیں یعنی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت ساری آیتیں مل کے ایک جملہ بنتی ہے ایک جملہ بنتا ہے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی آیت کے اندر بہت سارے جملے ہیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آیت ایک لفظ ہے الرحمن سورۃ الرحمن الرحمن ایک لفظ ہے دیٹس این آیہ علم القرآن اگلی آیت ہے جملہ ایک ہی بلکہ الرحمن علم القرآن دونوں ملا کے ایک جملہ بنتا ہے لیکن اس کو دو آیتوں میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے پھر کبھی کبھی آیت ایسی ہوتی ہے جو انسان کی سمجھ سے باہر ہے الف لام میم کاف ہا یا عین صاد وہ بھی آیت ہے یعنی آیت کو کسی اور لفظ سے تعبیر کرنا میرے نزدیک غلط ہے اٹس اے یونیک پروپرائیٹری کنسٹرکٹ آف قرآن قرآن کی ایک الگ کنسٹرکشن ہے جس کو آپ کسی اور لٹریچر سے کمپیئر نہیں کر سکتے اور یہ بہت اہم نقطہ ہے قرآن کو کسی بھی اور لٹریچر سے کمپیئر نہیں کیا جا سکتا اس کے اپنے سٹینڈرڈ ہیں اور عام غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم اور کیونکہ ہم کتابیں زندگی بھر پڑھتے ہیں ٹیکسٹ بک اسکول میں پڑھتے ہیں ناول پڑھتے ہیں آرٹیکلس پڑھتے ہیں میگزینس پڑھتے ہیں رائٹ اور کتابیں پڑھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ایک اسٹرکچر ہے کتاب کا ایک اسٹرکچر ہونا چاہیے کتاب کی ایک ڈویژن ہوتی ہے ایک آرگنائزیشن ہوتی ہے ہم کیونکہ اس طرح سوچتے ہیں ہمیشہ جب قرآن پڑھنا شروع کرتے ہیں تو جو ہمارا بیک گراؤنڈ ہے نا باقی کتابوں کا ہم اس کو غیر شعوری طور پہ بھی کمپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں قرآن از سم تھنگ آف اچھا قرآن میں باب نہیں ہے چیپٹر نہیں ہے قرآن میں کیا ہے سورت ہے نہ ورس ہے نہ سینٹنس ہے آیت ہے دیٹس سیپریٹ اسٹینڈرڈ پھر سورت اپنا الگ اسٹینڈرڈ ہے اگر کتاب میں چیپٹر ہوتے ہیں چیپٹر 1, 2, 3, 4, 5 اس طرح ہوتے ہیں کبھی کبھی قرآن کے ترجمے میں سورت کو بھی ٹرانسلیٹ کر کے ترجمہ کر کے اس کو چیپٹر لکھ دیتے ہیں اٹس ناٹ ڈزنٹ میک سینس وائی اگر چیپٹر 4 میں کوئی بات ہو رہی ہو تو لازمن چیپٹر 3 کی بیسس پہ بات ہو رہی ہے یعنی جو بات چیپٹر 3 میں کر چکا آتھر جو بات پہلے رائٹر کر چکا وہ دوبارہ اس کو دہرائے گا نہیں اگر دہرانے کی ضرورت بھی پڑے تو وہ نیچے فٹ نوٹ لکھ دے گا ریفر بیک ٹو چیپٹر 3 رائٹ اسی طرح پروگریشن ہوتی ہے کتاب کی اور کتاب میں یہ بھی ہے کہ اگر آپ کوئی کتاب کسی بھی سبجیکٹ پہ آپ لیں اور اس کا 10th چیپٹر پڑھنا شروع کر دیں پہلے چیپٹر پڑھنے سے پہلے بات سمجھ میں آئے گی کہ نہیں آئے گی نہیں اگر کتاب کو ٹھیک طرح سمجھنا ہے تو شروع سے پڑھو پہلا چیپٹر پڑھو پھر اس کی انٹروڈکشن پھر پہلا چیپٹر پھر دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا اگر آپ اس سیکوینس میں نہیں گئے تو آپ کو بات سمجھ میں نہیں آئے گی قرآن کا یہ مسئلہ ہے کہ نہیں بالکل نہیں قرآن کی پہلی آئی ہوئی آیتیں نازل ہوئی ہوئی آیتیں اقرا بسم ربک الذی خلق آپ کو پتہ ہے قرآن میں ہیں کہاں وہ آیتیں بالکل آخری میں تیسرے سپارے میں یعنی جو بات شروع میں سمجھ آ گئی تھی انسان کو جو پہلا پیغام تھا انسان کو وہ آخر میں بلکہ جو قرآن کا آخری حصہ ہے اس میں زیادہ تر اکثریت مکی صورتوں کی ہے اور مکی صورتیں سب سے پہلے نازل ہوئی تھیں وہ قرآن کے آخر میں ہیں
बात कहने का मकसद ये है कि अगर आप आखिर में जाकर कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, अगर आप सिर्फ वो अकेली सूरत अलग से पढ़ लें, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको उससे पहले 110 सूरतें पहले पढ़नी चाहिए थी फिर ये सूरत समझ में आती, ऐसी बात नहीं है। यानी सूरत एक तरह से इंडिपेंडेंट है, एक तरह से वो इंडिपेंडेंट है, कुछ ताल्लुक है बाकी सूरतों से लेकिन काफ़ी वजह से हर सूरत एक तरह से इंडिपेंडेंट भी है, लेकिन चैप्टर की ये बात नहीं होती। हर चैप्टर दूसरे चैप्टर के साथ डिपेंडेंट होता है, लगा होता है, जुड़ा होता है, और आप उसको अपनी जगह से हटा भी नहीं सकते, ठीक है ना। तो सूरत, सूरा इज़ नॉट चैप्टर, आया इज़ नॉट वर्स, इट्स इट्स ओन स्टैंडर्ड, इट्स ओन स्टैंडर्ड। फिर एक बहुत अहम बात जो इस इंट्रोडक्शन में कर देनी चाहिए, कुरान, सवाल ये होता है कि या तो कुरान तकरीर है, कलाम है, या किताब है, लिखी हुई चीज़ है या बोली हुई चीज़ है, ये सवाल है, बहुत ज़रूरी सवाल है। इंसान के लिखने में और इंसान के बोलने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अभी मैं आपसे बोल रहा हूँ और जब मैं बोलता हूँ तो मेरी ज़बान में गलती भी होती है, मैं अपने आप को रिपीट भी करता हूँ, गलती से अंग्रेज़ी के लफ्ज़ भी बीच में दाखिल कर देता हूँ, करता हूँ कि नहीं। इंसान की स्पीच में अगर अंग्रेज़ी में हो, उर्दू में हो, किसी भी ज़बान में हो, गलती लाजमी है, वो होती है। और फिर इंसान अपने आप को करेक्ट भी करता है, वापस जाके दोबारा अपने आप को रिपीट भी कर देता है, ठीक है ना। अच्छा, फ़र्ज़ करें कि मैं कोई तकरीर दे रहा हूँ और किसी ने उस तकरीर का ट्रांसक्रिप्ट, पूरी रिकॉर्डिंग उसको टाइप कर दिया, उसमें रेपिटेशन होगी कि नहीं, लाजमी होगी, उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स, गलतियाँ होंगी कि नहीं, तो उसको एडिट करना पड़ेगा कि नहीं, लाजमी। ये बात समझने की ज़रूरत है कि कुरान जब नाजिल हुआ तो ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक लिखी हुई किताब थी, होती भी वमा कुन्ता तत्लु मिन क़ब्लिही मिन किताब वमा तख़ुत्तुहु बियमीनिक, आप तो पढ़ते ही नहीं है किताब, कुरान में खुदायत नाजिल हो गई, आप तो पढ़ने वाले हैं ही नहीं और आप अपने हाथ से लिख भी नहीं सकते। वमा तख़ुत्तुहु बियमीनिक इज़ल लर्ताब अलमुब्तिलून, अगर जिन लोग, जो लोग आपको झूठा कहते हैं उनको कोई शक हो रहा है तो वो दिखा दे कहाँ से पढ़ रहे हैं। लेकिन ये समझने की ज़रूरत है कि कुरान शुरू से ही अपने आप को किताब कहता है। किताब कहा जाता है जो चीज़ बाउंड, प्रिंटेड, टाइप्ड, रिटन, इसे किताब कहते हैं। लोगों के सामने किताब थी कि नहीं? लोगों के सामने कोई किताब नहीं थी। किताब होती भी तो किसके हाथ में होती? रसूल के हाथ में होती। रसूल के हाथ में किताब का क्या फ़ायदा? उस रसूल को तो पढ़ना नहीं आता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस कुरान को किताब क्यों कहा गया? कलाम भी कहा गया है, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, कुरान को कलाम भी कहा गया है, कुरान को कुरान भी कहा गया है। कुरान जो चीज़ ऊंची आवाज़ में पढ़ी जाए और बार बार पढ़ी जाए उसे कुरान कहते हैं, ठीक है ना। लेकिन किताब क्यों कहा गया, ये मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इस सेशन में। पहली बात कि लोग जब इस बात को सुनते थे, कुरान को सुनते थे, तो इन्हें फौरन इमीडिएटली इस बात का एहसास होता था कि ये मोहम्मद का कलाम नहीं है। अब हम कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो नहीं कहते थे, उन्हें फौरन एहसास हो जाता है कि ये ऐसे तो नहीं बोलता, ये कहाँ से बात करते, ये कहीं और से लेके आए किताब, और फौरन पता चलता था क्योंकि कलाम में कोई गलती नहीं है, कोई ब्रेक नहीं, एक फ्लो है, तो मालूम होता है कि ये इट्स वेल रिटन किताब है, ये किताब है। तो कुरान को किताब इसलिए कहा गया कि इवन सुनने वाले को एहसास हो जाता था कि ये कोई आम स्पीच नहीं है, ये लिखा हुआ कलाम है। सवाल पैदा हुआ कि ये लिखा किसने है, सवाल ये पैदा होता है कि लिखा किसने है। अब मैं इस सवाल की एक और साइड आपको दिखा दूँ, फिर उसके बाद एक मिसाल देता हूँ। जब मुसलमान मदीने मूव हुए, हिजरत की, मदीने में काफ़ी बड़ी तादाद थी यहूद की, और यहूद पढ़े लिखे लोग थे, उनको पढ़ना लिखना आता था, अरबी भी पढ़ लिखते थे, और उनको ये भी पता था कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी हैं, यानी पढ़ते लिखते नहीं हैं, बल्कि उनके नज़दीक एक तरह से ये गाली भी थी, देखो ज़रा ये अनपढ़ लोग, उन्हें उम्मीयून कहते थे। उम्मी के मायने उम से निकलते हैं, उम पता है किसे कहते हैं? उम माँ को कहते हैं। उम्मी का मायना वो इतना अनपढ़ जैसा कि अभी माँ से निकला है, उसे उम्मी कहते हैं, यानी इसको अभी तक लिखाई पढ़ाई का उतना ही इल्म है जितना एक दिन के बच्चे को होगा, इसीलिए उसे उम्मी कहते हैं, इस यहाँ से ये लफ्ज़ निकला है। अच्छा, वो लोग कहते थे उनको उम्मी, यानी उनके नज़दीक ये एक तरह से एक इंसर्ट थी। बकरा जो है, सूरह बकरा कुरान की सबसे बड़ी सूरत, वो मदनी दौर की, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना मूव होने के बाद सबसे पहली सूरतों में से। पहली आयत क्या है सूरह बकरा की, पता है किसी को? अलिफ लाम मीम। अच्छा, अलिफ और लाम और मीम ये हरूफ है ना, ये हरूफ के नाम है। इंग्लिश में हरूफ के नाम है ए बी सी डी ई एफ क्यू आर व्हाटएवर, राइट, दीज आर लेटर्स ऑफ द अल्फाबेट, ये अल्फाबेट के लेटर्स हैं अलिफ लाम मीम। अच्छा, ये बताएं
अल्फ़ाबेट कौन सीखता है? जो पढ़ना सीख रहा हो। अल्फ़ाबेट किसे आती है? जिसे पढ़ना आता हो। जिसने कभी पढ़ना सीखा ना हो उसका हरूफ से क्या ताल्लुक? बहुत सारे लोग हैं, फ़र्ज़ करें पाकिस्तान में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उर्दू बोलते हैं पढ़ते नहीं हैं। अब जो उर्दू बोलता है पढ़ता नहीं, उसे जाके कहो अलिफ़ है, उसे क्या पता अलिफ़ क्या है? उसके मतलब की बात ही नहीं। अलिफ़ तो उसके मतलब की बात है जो बैठ के किसी उस्ताद के साथ पढ़े अलिफ़ क्या होता है, लाम क्या होता है, मीम क्या होता है, वो हरूफ पढ़े, राइट। बकरा की पहली आयत अलिफ लाम मीम ही यहूद के लिए एक तरह का शौक थी। ये हरूफ उसको किसने सिखा दिए? ये तो उम्मी है, उसको तो पढ़ना नहीं आता, इसने कहाँ से सीख लिए हरूफ? ये हरूफ तो किसी किताब से होते हैं। अगली आयत क्या है? दालिकल किताब, बाकी ठीक कह रहे हो, किताब है। यानी पहले अल्लाह ताला ने उनका जहन इस तरफ डाला कि ये तो किसी किताब से है, फिर बताया वाकई किताब से है या अल्लाह की किताब है। अंडरस्टैंड? अच्छा, तीसरी बात, क्योंकि रसूल सल्लम के सामने लिखी कोई बात नहीं है, जब मैं कोई बात करता हूँ मुँह से निकलती है और जब मैं कोई बात लिखता हूँ उसमें एक और फ़र्क भी है, इस फर्क को समझना बहुत ज़रूरी है। जब मैं कोई बात लिखता हूँ ना तो शायद गलती से लिख दूँ तो लाइन क्रॉस कर दूँ, अगर कंप्यूटर पर टाइप कर रहा हूँ तो लफ्ज़ को इरेज कर दूँ, कट कर दूँ, पेस्ट कर दूँ, ऐसे लिखूँ तो उसमें से एक दो जुमले निकाल दूँ, एक पैराग्राफ को बड़ा कर दूँ, एक को छोटा कर दूँ, एडजस्टमेंट्स कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ? जब बोल रहा होता हूँ तो एडजस्टमेंट का कोई मौका मिलता है? जो बात एक दफ़ा निकल गई वो निकल गई, अब वो वापस नहीं ली जा सकती। कुरान में कोई एडिट, कोई एडिटोरियल प्रोसेस है? अगर लिखा हो, अगर लिखा हो इंसान के सामने तो हो सकता है उसको मिटा के कोई और चीज़ डाल दे, कोई एडजस्टमेंट्स कर दे। कुरान पूरा का पूरा बोला गया है किताब अल्लाह ताला की, हाँ अल्लाह ताला की पोजेशन में, लौहुल महफूज, लौहे महफूज के अंदर अल्लाह ताला के पास है, लेकिन जो दिया गया वो कलाम दिया गया, ज़बान पे दिया गया, और ज़बान में एक दफ़ा बात निकल जाए तो वो वापस नहीं ले जा सकती, समझ रहे हैं बात? अच्छा, फिर मैं आपको एक और बात बता दूँ, अरब जो है ना इनको कीड़े निकालने का बड़ा शौक था, बात में कीड़े निकालने का उन्हें बहुत शौक है, अरबी ज़बान पर बहुत नाज है, बहुत ज़्यादा नाज है, बहुत प्राउड है। और कोई शायरी करता है ना तो हम उर्दू में कोई शायरी करता है हम कहते हैं वाह वाह क्या बात कर दी, अरबी में कोई शायरी करे तो वो उसकी तनकीद निकालनी शुरू कर देते हैं। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ, हसान इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े मशहूर शायर थे। तमाम कबीले जो थे ना मुसलमानों के, उनका आपस में एक तरह से कॉम्पिटिशन होता था कि सबसे ज़्यादा जिहाद कौन करेगा, सबसे ज़्यादा इन्फाक यानी खैरात में कौन सदका करेगा, उनका आपस में एक कॉम्पिटिशन सा होता था। तो उन्होंने अपने कबीले के बारे में एक नज़म लिखी हसन इब्न साबित ने, लनल जफनातुल गुर यलमअना बिद्दुहा व असयाफुना यक्तरना मिन नजदतिन दमा। बड़ी खूबसूरत पोम है उन्होंने लिखी कि हमारे पास बड़े चमकीले प्याले हैं, प्याले का मकसद वो जब सदका देते थे तो प्याले में देते थे, तो वो कहना ये चाह रहे हैं कि हम तो जिस प्याले में सदका देते हैं वो खुद चमकीला है, तो अंदाज़ा करो प्याले में होगा क्या, जबकि प्याला द बोल इटसेल्फ इज एग्जॉटिक। यलमअना बिद्दुहा, जो दिन के वक्त चमकते रहते हैं, यानी हम पूरा दिन सदका देते हैं, ये कहने का मकसद है। वह असयाफुना यक्तरना, और हमारी तलवारें उनमें से कतरे गिरते रहते हैं, मिन नजदतिन, क्योंकि हम जाके रेस्क्यू मिशन कहते हैं ना, जैसे हमारा कोई बंदा पकड़ा गया तो हम तीन चार को लेके पूरी फौज से लड़के उसको वापस लेके आएंगे, रेस्क्यू मिशन, उसको नजदा कहते हैं अरबी में। हमारी तलवारें खून से डबकती रहती हैं क्योंकि हमेशा हम इन मिशंस पे जाते रहते हैं, हमारी तलवारों को सूखने का मौका नहीं मिलता। तो पहली लाइन पोएट्री की थी, उनके शेर की थी अपनी खैरात के बारे में, दूसरी थी बहादुरी के बारे में, राइट। खंसा रज़ी अल्लाह अन्हा उनकी शायरी सुन रही थी, उन्होंने हसन को बुलाया, कहती हैं कुलत जफनात लो कुलत जिफान लकाना अहसन। आपने जफनात का, जफनात प्याले, अगर जिफान कहते तो बेहतर होता। जफनात कहते हैं क्योंकि अरबी में जमा दो तरह की है, एक जमा है जो 10 से कम, एक जमा है वो 10 से ज़्यादा। उन्होंने जफनात इस्तेमाल किया वो 10 से कम, खनसाने का जिफान कहते तो ज़्यादा आप लोग ज़्यादा जनरस होते, आपके पास सिर्फ 9 प्याले हैं क्या, ज़्यादा नहीं है। अलगुर यलमअना बिद्दुहा, फिर वो कहती हैं, आपने कहा यलमअना वो चमकते हैं, आपको कहना चाहिए था युशरिकना, चमकते नहीं हैं, उनसे खुद रोशनी निकलती है, चमकने का मकसद है रोशनी कहीं बाहर से आती है फिर उस पे से आके चमकती है, आपको कहना चाहिए था युशरिकना। फिर आपने कहा था बिद्दुहा, दिन में चमकते हैं,
वो कहती है दिन में तो पत्थर भी चमकता है, बिल्लयाली रात को चमकने की बात करनी चाहिए थी। फिर कहती है असियाफुना, असियाफुना की जमा ये जो है ना, फिर वो वाली जमा है जो 10 से कम होती है। यार तुम्हारे पास तो तलवारें ही नहीं है, सुयूफुना कहना चाहिए था, कुछ तलवारें तो हो तुम्हारे पास, सुयूफुना। फिर कहा यकतरना, यकतरना के मायने उससे कतरे गिरते रहते हैं, कतरा यकतरना। यार तुमने तो बेरली तुमने तो दुश्मन को कट ही नहीं किया, उसमें कतरे गिर रहे हैं। या जरीना कहना चाहिए था, यानी उससे बहते हैं, कतरे नहीं गिरते बहते हैं। दमन नहीं कहना चाहिए था, दिमान कहना, दमन के माने खून का कतरा, दिमान यानी खून के दरिया, खून के दरिया कहना चाहिए था तुम्हें। तुम्हारी शायरी अच्छी है लेकिन नीड सम एडजस्टमेंट्स। आप समझने की कोशिश करें मैं आपको ये मिसाल क्यों दे रहा हूँ। अरबों को कीड़ा निकालने का बहुत शौक, वो किसी को नहीं छोड़ते, किसी को नहीं छोड़ते। और ये 600 सफ़े का कुरान है, 600 सफ़े का कुरान, एक दफ़ा जो किसी ने तलकीन की, किसी ने कंप्लेंट की, एक दफ़ा जो किसी ने बात की है। रसूल सल्लम के पास एक आदमी आया, कहता है तुम्हारे कुरान में 3 गलतियाँ, हमने कभी ये 3 अल्फाज नहीं सुने, हमारे यहाँ है ही नहीं। कुरान कहता है कुब्बार व मकरू मकरन कुब्बारा, हम कुब्बार का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते, कबीर इस्तेमाल करते हैं। कबीर सुना है कभी पहले? कुरान में कुब्बार भी इस्तेमाल हुआ है, कुब्बार गलत है, ये अरबी नहीं है। रसूल साहब ने कहा और बताओ और क्या मसला है? कहता है कि तुम्हारे कुरान में उजाब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। इन हादा लशै उजाब, अजीब तो समझ आता है, ये उजाब क्या है, उजाब का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल हुआ है? फिर कहता है तुम्हारे कुरान में शेर के लिए असद के बजाय कसवरा, फर्रत बिन कसवरा, कसवरा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, हम कसवरा इस्तेमाल नहीं करते, हम गवनफर इस्तेमाल करते हैं, असद इस्तेमाल करते हैं, कसवरा इस्तेमाल नहीं करते। रसूल सल्लम ने कहा अच्छा बैठो, मैं तुम्हारा मसला हल करता हूँ। वो अकेले बैठे हुए थे उसके साथ, उन्होंने खादिम को अंदर बुलाया, कहा कि हसन को लेकर आओ। उस सहाबी को लेकर आए, सहाबी को लेकर आए, सहाबी से कहा बैठो, सहाबी बैठ गए। फिर सहाबी से कहा खड़े हो जाओ, खड़े हो गए। अच्छा जाओ, जाने लगे, नहीं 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 बैठ जाओ, फिर बैठ गए। फिर कहा अच्छा खड़े हो जाओ, फिर खड़े हो गए। फिर कहा जाओ, जाने लगे, नहीं नहीं दोबारा बैठ जाओ। अब सहाबी कन्फ्यूज कि मुझे क्यों उठ बैठ कर आ रहे हैं या बाहर भेज रहे हैं। हैरान होकर कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या कसवरत अल अरब अंता कुब्बारुना हाजा शय उन उजाब। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ए अरब के शेर, और क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कसवरत अल अरब अंता कुब्बारुना, आप हमारे बड़े हैं, कबीर नहीं कहा, क्या कहा, कुब्बारुना हाजा शय उन उजाब। ये बहुत अजीब चीज़ है। उसका जवाब उधर ही उधर मिल गया, ये 3 अल्फाज अरबी के हैं कि नहीं। तो इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश ये होगी कि कुरान की इन आयात को इस तरह एक्सप्लोर किया जाए, और ये बात जहन में रखते हुए कि ये कुरान कहा गया था, लिखा नहीं गया था, कहा गया था, इस बात को सामने रखते हुए कुछ ऐसी मिसालें हम उस पर से गुजरेंगे कि इंसान, मैं खुद हैरान रह गया हूँ कि ये कैसे मुमकिन है कि ये कहा गया है, लिखा नहीं गया, कैसे मुमकिन है। इंसान बैफल्ड, हैरानी में रह जाता है। तो होपफुली इंशाल्लाह उन कुछ मिसालों को मैं आपके सामने रख सकूँगा सक्सेसफुली। बारकल्लाहु लि वलकुम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।